जैसे ही दोस्तों हम पहुंच गए हैं ओरमांझी का मछली घर और यहाँ से हम टिकट ले लिए हैं। तो टिकट लिए हैं दोस्तों हम देख रहे टिकट हम लिए हैं 30 रुपये दाम है इसका। तो यहाँ पर आंटी है इन्हें दे देते हैं टिकट। और जो ले लिया है अब अंदर चलते हैं। यहाँ पर बैठने के लिए भी बेंच बनल है और ये रहा मछली घर। इसी के अंदर अभी हम घुसेंगे। का मछली घर क्या शानदार मछली घर है। पीछे देख लो दोस्तों, ये अंदर मछली तैरती है अंदर में और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर। और अंदर अभी अंदर नहीं घुसे, अंदर घुसने के बाद देखेंगे अंदर कैसा मछली है। पहले आप देख लीजिए यहाँ का मछली। अब हम लोग इसके अंदर हम लोग प्रवेश करते हैं। अंदर घुसने के बाद देखते हैं कि अंदर का मछली कैसा कैसा रंग बिरंगा मछली है। तो चलो दोस्तों अंदर देखते हैं मछली। ये बहुत मस्त है दोस्तों, आप लोग आए तो चलिए आपको एक एक करके हम मछली आपको दिखाते हैं, ठीक है।
मछली देख ली है, अब हम लोग उधर चलते हैं। क्या मस्त लग रहा है भाई।